गुड मॉर्निंग साथियों, आप सब कैसे हैं? मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए आपको दिखाते हैं। ब्रूडिंग में रात में सारा काम किए थे, उसके बाद सवेरे हम लोग पेपर लाए और अभी पेपर बिछाने का काम चल रहा है। और इसमें देख सकते हैं अभी नहीं बिछा है और इसमें करीब करीब हो चुका है और स्टैंड भी पानी का लगा चुके हैं हम लोग। और इसके बाद पेपर बिछाया हुआ हो जाएगा, सारा में स्टैंड लगाएंगे। स्टैंड लगा के उसके बाद दिखाएंगे आपको किस प्रकार से हम लोग पानी मिक्स करके हम लोग डालते हैं। चलिए दिखाते हैं। पानी में देखिए, पानी हम लोग मिला के बर्तन में कर लिए हैं। इसमें गुड़, पानी और हल्दी मिक्स करके इसको सब ब्रूडिंग में पानी डाल रहे हैं। स्टैंड पर रखते हैं और उसके बाद पानी और दाना जब लगा लेंगे तब मेरा चिक्स आने वाला है। कुछ ही देर में मेरा चिक्स आ जाएगा, तो आपको दिखाएंगे कि चिक्स किस प्रकार से आता और कैसे डालते हैं ब्रूडिंग में। अभी फ़िलहाल हम लोग पानी डाल रहे हैं, चाचा जी डाल रहे हैं और हम उसमें थोड़ा हेल्प कर देते हैं ताकि जल्दी से हो जाए। और देख सकते हैं हम लोग 5 गो ब्रूडिंग बनाए हैं। जो छोटा, सबसे छोटा वाला देख सकते हैं, यहाँ देखिए छोटा वाला है। इस पर हम लोग जो विकलांग वगैरह आता है, कमज़ोर बच्चा, उसके लिए हम लोग छोटा बनाए हुए हैं। और इसके बाद पानी सारा डाल के तब जाएंगे दाना डालेंगे। दाना डालने के बाद मेरा अभी फ़िलहाल चिक्स कुछ ही देर में आने वाला है। चलिए, तो अब चिक्स आ गया है, देख सकते हैं साथियों। हम लोग चिक्स को उतारे हैं और इसको काउंटिंग किया जाएगा। उसके बाद आपको दिखाएंगे किस प्रकार से ब्रूडिंग में हम लोग डालते हैं। तो चलिए, अभी फ़िलहाल इकट्ठा कर रहे हैं चिक्स। मेरा आ चुका देख सकते हैं। मोटा मोटी 2200 बच्चा हम लोग मंगाए हैं, जिसमें से अभी थोड़ा कैरेट आया है। और अभी फ़िलहाल सारा कैरेट उतर जाएगा, उसके बाद काउंटिंग होगा। काउंटिंग के होने के बाद चिक्स को हम लोग ब्रूडिंग में डाल देंगे। अब ब्रूडिंग में डालते हुए भी आपको दिखाएंगे कैसे हम लोग ब्रूडिंग में डालते हैं। चलिए फ़िलहाल शुरू करते हैं ब्रूडिंग में डालने। देखते हैं चाचा जी लोग डाल रहे हैं हमारा ब्रूडिंग में चूजा को। और देखिए पानी लग गया है, थोड़ा थोड़ा पानी लगाए हैं अभी फ़िलहाल, फिर बढ़ाएंगे जब सारा चिक्स फॉर्म में डला जाएगा। चलिए, चिक्स साहब धन्यवाद।